नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करते हैं अस्ताकाइंड DX सिरप के बारे में। अस्ताकाइंड DX सिरप मैनकाइंड कंपनी बनाती है। इसका क्या यूज है, क्या डोज है और क्या साइड इफ़ेक्ट है, इसके बारे में आज हम बात करते हैं। पहले बात करते हैं इसमें क्या कंपोजिशन है और ये अस्ताकाइंड DX सिरप का क्या यूज है। अस्ताकाइंड DX सिरप, इसमें जो कंपोजिशन होता है ये होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनिरेमिन, मेलेट, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड। ये इसका कंपोजिशन होता है फॉर ड्राई कफ के लिए। ये सूखी खांसी के लिए होता है। इसका यूज ओनली सूखी खांसी के लिए किया जाता है। 60 ml का सिरप है ये। सूखी खांसी में इसका यूज किया जाता है। अस्ताकाइंड सिरप के क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। अस्ताकाइंड DX सिरप के साइड इफ़ेक्ट: वोमिटिंग, नोजिया, ये नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट हैं।